भाई हमारे टाइम पे 14 अगस्त ऐसी होती थी कि हम आटे से लैया बनाते थे और पूरे घर में झंडियाँ लगा लेते थे। तो हमें बहुत खुशी होती थी और ये हमारी 14 अगस्त बन जाती थी। स्कूल में फंक्शंस होते थे तो हम वहाँ बहुत इन्जॉय करते थे। और आजकल के बच्चों के इतने नखरे हैं, हर चीज़ इनको परफेक्ट चाहिए। ये हम जा रहे हैं जी 14 अगस्त की तैयारी के लिए बच्चों के कपड़े लेने। बच्चों ने एक हफ्ते से जीना हराम किया हुआ था, मम्मा बाबा चलने चलने चलने। बच्चों की चीज़ें देखने के बजाय मैं अपनी चीज़ें देखने लग गई। मेरे आपको पता है हम लड़कियों की तो ये आदत होती है, हम लेने एक चीज़ जाते हैं, देख के 6 चीज़ें आते हैं। फिर यहाँ मुझे कुछ अपने लिए पसंद आ गया तो मैंने ये अपने लिए थोड़े से कपड़े देखे, साइजेस नहीं मिल रहे थे मेरे, तो फिर मैंने वाइट में देखा, ग्रीन में देखा, सब जगह देखा, लेकिन मुझे फिर वाइट में एक सूट पसंद आ गया तो वो मैंने ले लिया। मैंने अपने हस्बैंड से पूछा, मैंने कहा आपने 14 अगस्त पे कभी बाजे बजाए? कहते हमारे टाइम पे कभी ये बाजे ही नहीं थे, कभी ये स्यापा ही नहीं था। शुक्र अल्लाह का हम उस टाइम से हैं कि हमने कहा अब तो बच्चों ने बाजे बजा बजा के वो जीना हराम किया। देखिए देखने हमने सारे कपड़े हैं, ये वाली कीड़ा तो सारी औरतों में होता ही है, हमें लेना एक चीज़ है लेकिन देखनी तो सब चीज़ है। बच्चे इतने पागल हो रहे थे, ये जूतों के सेक्शन में भी घुस गई मैंने कहा देखूँ तो सही ज़रा कैसे जूते हैं, लग रहे बहुत प्यारे थे। बच्चों के कुछ घुस गई बच्चों की चीज़ों में, और वो साइज़ का ही नहीं मुझे मिला। यहाँ मुझे मार्क्स लेना था, मार्क्स देखने लगी, पर उसके बाद हमने जल्दी जल्दी वाइंड अप किया और हम अपने घर आए। बच्चे इतने पागल हो रहे थे 14 अगस्त के लिए, इतने एक्साइटेड हो रहे थे। मैंने कहा चलें छोटा सा व्लॉग आपको मैं दिखा दूँ। ये था बस छोटा सा मिनी व्लॉग, बस ऐसे ही दिल चाहा तो मैंने 2 शूट किया था, मैंने कहा आप लोग को दिखा दो, ऐसे ही नॉर्मली रैंडम सा था। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। अच्छा जी मैं दिखाती हूँ आपको अब।